जब मुन्ना अपनी माँ के साथ बाजार जा रहा था, तभी अचानक मुन्ना की माँ के पेट में बहुत तेज दर्द होने लगता है, क्योंकि वह प्रेग्नेंट होती हैं और उनके पेट में बच्चा होता है। माँ Hi दर्द से guys. जोर जोर से रोने लगती हैं और चिल्लाने लगती हैं। वीडियो यह को देखकर लाइक मुन्ना भी करें। डर जाता है और रोने लगा। तुरंत ही मुन्ना कमेंट एम्बुलेंस को करें। फोन करता है। एम्बुलेंस शेयर आते ही करें। मुन्ना की माँ उसमें चैनल चली को जाती है। सब्सक्राइब इधर करें। पापा घबराते हुए मुन्ना के साथ के दौड़कर लिए हॉस्पिटल पहुंचते हैं। पापा और वीडियो मुन्ना लाइक बाहर करें, बैठकर बहुत कमेंट दुखी हो करें, जाते हैं। तभी अचानक डॉक्टर एक सब्सक्राइब खुशखबरी करें। देते हैं कि नया मुन्ना की माँ ने एक कोई प्यारे से था। बेटे को जन्म दिया है। यह सुनते ही पापा और हेलो मुन्ना की गाइस। खुशी का ठिकाना नहीं रहता। दोस्तों, अगर आप भी अपनी माँ से सच्चा प्यार करते हैं तो इस वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें और कमेंट में अपना नाम लिखें।